हुण एक बीमारी नवी लगी है सानू सारे सिंघां नू सारे पंजाबियां नू माड़ी जी उंगल पीड़ हुंदी है अहीं दुहाइयां दे दिंदे उंगल पीड़ हुंदी ओ जो दे ओ जिहड़ा वॉर ब्लड लाइन ही जिहड़ी वॉरियर दी है किथे ਸਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵੱਲ ਝਾਤ ਮਾਰ ਕੇ ਵੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਇਕੱਲੇ ਹੰਢਾ ਦਿੰਦੇ ਕਿਤੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ਿਕਨ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਲਾਗੇ ਬੈਠੇ ਨੂੰ ਵੀ ਵੀ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਘੜੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਏਦਾਂ ਦੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਭਾਈ ਮੋਹਕਮ ਸਿੰਘ ਦੀ ਬਾਂਹ ਲੱਥ ਜਾਂਦੀ ਯੁੱਧ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਿਓ ਜੋਧਾ ਸਿਰਫ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੋਧਾ ਉਹ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਦਲਾਵ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ ਤੇ ਬਦਲਾਵ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਪੂਰਾ ਰੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਗਿਣਿਆ ਮਿਣਿਆ ਹੋਵੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸਮਝ ਦੇ ਨਾਲ ਖੇਡ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਮਾਪਿਆ ਹੋਵੇ ਵੀ ਆਏਗਾ ਉਹ ਗੱਲੀ ਬਾਤੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇੱਕ ਨੇ ਕਹਿ ਤਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਕਵੇ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਬਸ ਇੱਕ ਬਾਜੂ ਲੱਥ ਗਈ ਇੱਕ ਬਾਂਹ ਲੱਥ ਗਈ ਇੰਨਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕਮਰ ਕੱਸਾ ਖੋਲਿਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਬਾਂਹ ਨੂੰ ਘੁੱਟ ਕੇ ਬੰਨ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੂਨ ਦੀਆਂ ਤਪੀਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਖੂਨ ਵਗਣਾ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਵੇ ਇੰਨਾ ਸਮਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯੁੱਧ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਨਾ ਪਰ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਉਸ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਦੇ ਨੇ ਖੇਡ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਖੂਨ ਸਾਰਾ ਨੁਚੜ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸਰੀਰ ਚੋਂ ਪ੍ਰਾਣ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਦੇਹ ਤਿਆਗੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਓਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਯੁੱਧ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਚ ਆਏ ਨੇ ਖੂਨ ਦੀਆਂ ਤਤੀਰੀਆਂ ਵਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਧਰੋਂ ਪਰ ਇੱਕ ਬਾਂਹ ਬਾਕੀ ਸਰੀਰ ਅਜੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਯੁੱਧ ਚ ਨੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਓਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਯੁੱਧ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਖੂਨ ਸਾਰਾ ਨਹੀਂ ਨੁਚੜ ਗਿਆ ਤੇ ਕਦੀ ਆਪਣੀਆਂ ਪੀੜਾਂ ਵੱਲ ਹਿਸਾਬ ਲਾਇਓ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਬਦ ਪਿਓ ਨੇ ਗਲਤ ਬੋਲਤਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਝਿੜਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਂਗਲ ਪੀੜ ਤੇ ਸਾਰੇ ਟੱਬਰ ਨੂੰ ਬਿਪਤਾ ਪਾਈ ਹੁੰਦੀ 911 ਤੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਐਂਬੂਲੈਂਸਾਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਖੂਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲਹੂ ਨੂੰ ਪਛਾਣੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਰੰਗ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਘਰ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਯੋਧਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਯੋਧੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਸ ਪਿਆਰੇ ਦੇ ਘਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਨਿਮਰਤਾ ਅਲੱਗ ਗੱਲ ਹੈ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਅਲੱਗ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਿਮਰਤਾ ਮੰਨ ਕੇ ਬੈਠੇ ਕਿ ਪੈਰੀ ਪਈ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੈਂ ਮਾੜਾ ਜੀ ਦੂਜਾ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀ ਜਾਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਇਹ ਨਿਮਰਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਨਿਮਰਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਦੀ ਰਚਨਾ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਕਰਕੇ ਜਾਣਨਾ ਆਪ ਨਮਾਣੇ ਰਹਿਣਾ ਕਿ ਹੇ ਪਿਤਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਧਨਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਏਡੇ ਪਸਾਰੇ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ ਤੇਰੀ ਖੇਡ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾਣ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਇਸ ਖੇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਮਰਤਾ ਇੱਕ ਸੱਚ ਦਾ ਰੰਗ ਹੈ ਇੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਨਿਮਰਤਾ ਦਾ ਨਾਟਕ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਸੱਚ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸਿਮਰਨ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਅਹੁਦਾ ਚੱਲ ਪੈਂਦਾ ਉਸ ਦਿਨ ਤੇ ਨਿਮਰਤਾ ਕਿਤੇ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਨਿਮਰਤਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇ ਸਹਿਜ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਰੰਗਾਂ ਨੂੰ ਸੁੱਤੇ ਸੁੱਤੇ ਗਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਗਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਸਿੱਖੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਪਿਤਾ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕ ਵਿਖਾਵਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਸ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਏਦਾਂ ਦੇ ਧਰਮੀ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਲੋਕ ਵਿਖਾਵੇ ਦੀ ਧਰਮੀ ਇਹ ਹਿੰਦੂਆਂ 'ਚ ਵੀ ਬੜੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਭੀੜ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ
कि आपो चो भी लड़ी जाना बस उन्हें कहना जिदा सब्जी च नहीं मंडी वाले कहते मेरे कद्दू वड्डे मेरे गंढे वड्डे मेरा आलू वड्डा इदा यह रौला पाते मेरा गुरु वड्डा वह कहता मेरा गुरु वड्डा गुरु की ते खसमो सुनो वह कहता मैं ही है इको ही है सारी जगह ते आया इस करके भाई बड़े आश्चर्य रंग ने बड़े विस्मादी रंग ने जेड़े तुसी गवा रहे हो सिमरन दे रंगा नू रीझ ना करना की भार आउंदा है किते आ वेखो असी काम करदे आ ना असी एक तुहानू हैरानी दी बात दस दे थक ते नहीं गए शुरू शुरू दे विच ना बंदगी दे दिनां दे विच असी सिमरन करना ते मन जेड़ा है ना वो बचारा वाले पास एवें ही घोड़े दौड़ जाने किसे बंदे बड़े दिन इदा चलिया मन बड़ा खराब है सिमरन करदिया करदिया फिर मन दे अंदर सवाल आने शुरू हो जाते कि लै भी इदा ही कितने चौंगड़े च सौंजिए ना सौना है तो उदा सौंजा लग गए मंजा लग गए चौंकड़े च क्यों सौना है अच्छा एक किदे किदे विचार आता कि सारी रात लंघ जे चौंकड़े च सौंजिए बाबा जाने दे आता है ना आता क्यों है कभी वेख्या पूछे मन कि क्यों आता है कि वखावा हो जाए दूजे नू लगे भी यारे ते सारी रात बैठा रहा गए की करन सी करके की आगे मन ने इदा दी बात करनी फिर जड़ा ए कदी कदाई जड़ा ए हार मन जानी मन नू फड़ फड़ लियाना मन ने भज जाना फड़ फड़ लियाना भज जाना फिर हौली हौली केड़ा बचारा चलदियां रहनियां उन्हें चुप करके ओ एक भाऊ सी ना जिदे आंडे टुट गए ही कहिंदा ही मैं आंडे वेच के बकरियां लै लूं वो गाड़ी लै लूं ते कोठियां पा लूं लंबी चौड़ी कर लूं उदां दा बन जांदा अंदर शेख चिली हैरानी की बात है उहदे चों वी रस आउंदा है तुहानूं उहदे च वी रस मानदे फिर किन्ना चिर कर कुर के जदों कई साल बीत जांदे आ ते फिर एक खतरनाक घटना घटदी है मन च विचार आउणे शुरू हो जांदे कि इन्ने साल ते कीता है खोरे हैगा ही नहीं है साइंस ही सही कहिंदी जिहड़े साइंस वाले कुछ लोग ये अपने आप चल रहा है रब रूब ना दी कोई चीज नहीं फिर रब भी अपने हिसाब ना मन्निया है उहदा आकार अपने हिसाब ना मन्निया है बड़े धर्मी लोग ने जिहड़े अपनी यात्रा दे अखीर तक जांदे जांदे इस नास्तकता च फस जांदे बेअंत जाने वह कह लग पेंदे भी इन्ने साल कीता कख नहीं मिलिया मैं 18 साल कीता जी मैं 20 साल कीता जी मैं 12 बजे नहाया जी मैं आ कीता जी कख नहीं मिलिया कोई नहीं सोचता बह के 20 साल कीता की पहला ये वेख ला असी भी ये कुछ समा कीता इदा ही होया इदा ही पर समझ आई ते समझ देन वाला भी वह कि इदा ते चलना नहीं ये केड़ी यात्रा हुई तेरे अंदर रंग वधन नहीं डिया पखंड वधदा जांदा जदों पखंड वधदा जांदा ते उदों एक खतरा ये नाल हो जांदा कि हुण तुहाडे कोल नहीं है गुण जिहदे नाल तुसीं वड्डे दिखाई दो दूजे नूं हुण की करना पैणा है हुण दूजे दीआं लत्तां खिचणीआं पैणीआं ने जिहदी थोड़ा जिहा तुहाडे आसे पासे तुहाडे लैवल दा जां तुहाडे लैवल तों थोड़ा जिहा उच्चा होया उहदे खिलाफ बोलणा ताकि मैं उच्चा लगा वो दे तो गए सी प्यारे नू मिलन विचे अटक गए होर खेडां च माया च उलझ गए भाई प्यारे ने दया कीती एक खेड समझाई कि कोई लेना देना नहीं है बस प्यार ना आवाज मार तू लग पे शुरू शुरू दे विच की हुंदा है तुहाडी एक कैपेसिटी हुंदी तुहाडे मन दी कई बार कई जी जिहड़े ने जे संसार च ज्यादा भटकते ने निंदिया च इधर उधर ज्यादा भटकते ने जिन्ना ज्यादा आ चंचल होएगा मन
जिन्नी सुरत चंचलताई च होएगी, जिन्ना आसे पास्यों कूड़ा करकट इहदे च पाया होएगा, शुरू शुरू दे विच उन्ना समा कई वरां ज्यादा लगता मन दे टिकाओ बनन नूं, ते फिर बनता भी बड़े थोड़े चिर लई। कुछ क घड़ियां मिलदियां ने, फिर स्यापा यह पैंदा कि सुभा हुंदा है हंकार दा, उहनूं रस मानना, फिर उहदे अगे सोच तुर पैंदी, फिर उह बनदा पैंदा कि मेरे च शक्तियां आ जाण, मैं धरती तों उड्डण लग पां, मैं जिहड़ा आह करदा मैं उह करदा, फिर उत्थे पहुंच जांदा जिथों शुरू हुंदी। सूक्ष्म खेड करदिया करदिया प्यारे नूं अरदासां करदिया जोधड़ियां करदिया बड़े रंग नाल, ते फिर हौली हौली की हुंदा है जदों तुसीं जिहनूं भगत कबीर कहिंदे ना मूंदलीए दरवाजे, जदों दरवाजे मूंदने शुरू करदे उदों तुहाडी खेड छेती बननी शुरू हो जांदी। हुण तुसीं बैठे आ सिमरन दे विच, बस जिहड़ा ये ध्यान जिहड़ा ये 5-10 मिंटां च टिक जांदा, फिर कला ध्यान नहीं टिकता, जदों परमात्मा की याद प्रबल होएगी ध्यान चलेगा तो हाड़ी बॉडी दे विच जिन्हों सुन समाध कहने वह भी बनेगी, कला नहीं होएगा। शुरू शुरू च पहला इन्ना ताड़ी सौंदा थलड़ा चौंकड़े वाला, पर जे करदे जाइए तो फिर प्यारे दे नाम च इन्ने रंग होंगे, उपरला भी सुन च हो जाता, सिर्फ इन्ना हिस्सा जागता होंगे चेतनता का। करद्या करद्या जिहड़ा महा आनंद का एक रंग है, शुरू शुरू दे विच की हुंदा है, तुसीं रोटी पकाउंदे हो ते रोटी पकाउण वास्ते जिन्ना क ध्यान चाहीदा है उन्ना क ते रोटी च लगा है, बाकी ध्यान की करदा है, वह सोचां च लगा है, वह हौमे च लगा है, लोभ दियां कहानियां च लगा है, फालतू दियां गल्लां च लगा है। जिहड़ी जाप साधना कई बार गुरसिख या महापुरश कराते हैं ना, कई ने पाठ रख तो वह बड़ा प्यारा अभ्यास है, वो ना हों कि जरा पिछे ध्यान चलता है ना, गड्डी चलाने गड्डी चलाने थोड़ा जहा ध्यान चाहिए, पिछे की कर रहा है वह कहानियां बन रहा है, इशनान करद थोड़ा जहा ध्यान चाहिए है, पिछला ध्यान जोड़ा ज्यादा हिस्सा है ध्यान का वह की कर रहा है, वह कहानियां बन रहे। ते जदों तुसीं जाप साधना च जाने आ वह औखी तो लगती, पर हौली हौली तुहाडे सुभाओ दे वह जिहड़ा ध्यान है उहदे च नाम चल पैंदा, उहदे च सतगुरु की महिमा आ जाती, ते जदों वह आ जाती है ते तुसीं हैरान हुंदे आ कि सुत्तियां भी कई बार जिहड़ा है वह तुहानूं लगेगा कि यार मैं ते जाप कर लिया। हो सकता है तुम सुखमनी साहब करते करते सौ जाओ, पर जो उठो तो उस पंक्ति से होवो, तो हो सकता है उठो तो तुम सारा पाठ सुनिया होवे, तुहानू इदां लगे तुहाडी खेड किसी होर की नहीं है। होया कि जिहड़ा पिछे ध्यान है जिहड़ा बैकग्राउंड चलता है जिहदी जिन्ने परमात्मा की महिमा च रहना हुंदा, जिहड़ा भगत त्रिलोचन जी नूं भगत नामदेव जी कहिंदे ही ना कि हाथ पाँव कर काम सब चीत निरंजन नाल, वह हुण अवस्था प्राप्त होई। हुण जिहड़ियां ये बातां कह रहे हां ये तुसीं सारिआं ने थोड़ियां जां बहुतियां थोड़ियां थोड़ियां सब ने माणियां होणगियां। ये प्यारे की एक खूबसूरती है कि तुसीं कमाओ ते चाहे ना कमाओ, तुसीं थोड़ी जी भी मेहनत करदे हो उहनूं पाउण दी ते तुहानूं इन्हां सारिआं चीज़ां दे चलकारे पहलां मिलदे ने, क्योंकि तुहाडे रंग दीआं ने, तुसीं ओह हो जिथे तुसीं पहुँचना है। इदां दा ते नहीं है ना कि तुसीं ओह हो नहीं जिथे पहुँचना नहीं, तुसीं उहदे तों भिन्नते नहीं हो। इस करके भाई अपने आपे नूं पाओ, ते जिस दिन तुसीं उस जगह ते चले गए जिथे उस सुरत दे विच अपने महाराज की सिफतों सलाह चलनी, जिसनों बख्शे सिफत सलाह नानक पातशाही पातशाह, उदन रोने होणगे कि मैनू आ जी इन्ने फलाने ने माड़ा कहता, मैनू इदा नहीं होता, मेरे नाल प्यार नहीं करते, मेरे नाल आओ नहीं करते, आ जिहड़ा झूठा जिहा जगत ते बिल्कुल नीवे दर्जे का मनमुखा ते मुगधा वाला ये होएगा। तुसीं सोचो तुहाडे घर किन्ने प्यारे होणगे,
उस दिन तुहानू जिहड़ा है ना किला तारागढ़ साहब की याद आएगी। उस दिन पता लगेगा कि 500 ब्रह्म ज्ञानी किदां इकट्ठा रह लेगा। ते हैरानी की बात है ब्रह्म ज्ञानी 500 नहीं हुंदा, एक ही हुंदा, दिखाई 500 दे सकदे। जिहड़ी सतगुरु कहिंदे ने ना कि एक जोत दोए मूर्ति है, ये सिर्फ पति पत्नी वास्ते नहीं है। जे ध्यान ना पढ़ोगे तो शब्द सिर्फ पति पत्नी वास्ता नहीं है, प्रचारकां ने ज्यादा उत्थे वरत्या है, इस करके उत्थे हो गया, असी मन लिया सारिया ने। पर वो इस रंग की बात है जिहड़ा असी आप जी नूं कह रहे हैं। ते जिस दिन घर दे विच 10 जी होणगे ते 10 दे विच ये रंग बनिया, ते तुसी खुद सोचो जिहड़े उन्हां कोल बच्चे पले वो किदां दे होणगे। इन्हां रंगां ना हुण कई वरां कोई जी आके दस दिंदा खालसा जी फलाना बंदा जिहड़ा इन्हों तुहाडे खिलाफ आ बात करन रिहा, तुसीं कि तूं की लैणा देणा। साडे खिलाफ वो उस दिन करेगा जिस दिन वो सानूं जाणेगा, अजे ते उहने जाणिया ही नहीं। ते सच बात है जिस दिन जानेगा उन्हों लगेगा मैं अपने आप नूं कह लवां, इन्हों कह लवां, एक ही गल है, फायदा की कहण दा। कहेगा किदां उस दिन भाई हर मनुख जिहड़ा है वो भटकदा है। कई बार गुरसिख पुछ लैंदे खासी इन्नियां गलतियां करदे जो फिर आने तुसीं फिर गल ना लाने वो क्यों, ते असीं हसदे कि गलतियां ही ते मकाउण आए ही तुसीं। जिस दिन पहले दिन भी आए सी उस दिन भी तो गलतियां करते आए सी। तुसी मन्या कि ऐस शरीर ना मैं गलती नहीं की थी, क्योंकि इन्हू नवा मिलिया, पर इदां दे किन्नियां दे नाल किन्नियां गलतियां करके आए, ये कोई नवियां सी साडे वास्ते। जिदे ना भी करके आए, मां ना करके आए, पिता ना करके आए, भाई ना करके आए, जिन्हू दुश्मन मन्या उन्हू करके आए, उत्थे भी तो मेरा ही साहिब ही ना, कोई दूजा सी। ते जदों उत्थे करके आएगा असी गुस्सा नहीं करन रहे, ते इहदे ना करोगे ते की गुस्सा करांगे, फर्क बनदा है गुस्सा करना। इहदे च गुस्से वाली बात ही की है भाई, नाले मन ने इन्ने भटकना ही हुंदा, ये कमाओगे ते अगे चलेगा। ते भाई कमाया करो, कमाया करो, कमाई तो बिना नहीं बनेगा। अपनी कमाई नूं, अपनी सिखी कमाई नूं अपनी जिंदगी का प्रायमरी मकसद रखो, नहीं तो जो मर्जी कर लो। जिवें पहला दसिया ये वड्डे वड्डे घर, ये कारां, ये धन दौलत, ये आप जी के दुखां तो तुहानूं कदी मुक्त नहीं कर सकते। ते हैरानी की बात ये कि किन्नियां किन्नियां उमरां बीत जांदियां, बुढ़े हो जाने, वासना नहीं मुकदी, वासना जवान होई जांदी दिनों दिन, दिनों दिन वासना जवान होई जांदी, लका लका के दूजियां तो ओला कर करके चोरी कर करके थके पए आ, हारे पए आ, पर वो मुक नहीं रही है जी। उस चोरी तो कई डर पैदा हो जाते, वो डरिया होया जीवन जीण नालों चंगा है अज गुरु का पल्ला घुट के पकड़ो, अज गुरु पिता की कमाई ते चलो। ठीक है, आ हफ्ते मेरे कल कले हफ्ते ते छुट्टी है ना, आ जड़े दो हफ्ते ने ये रीझ ना कमायो, इन्हां चो कोई एक अभ्यास पकड़ लियो, पूरी रीझ ना कमायो। एक सहज जाप बिना नागा रोज करना है, भावें अद्धा अंग करो, दो पंक्तियां करो, जिन्ना तुहाडे को हो सके सौखा। फिर वो अर्थ भी पढ़ने ने, सारा दिन वो पंक्तियां गाउणियां भी ने, वो जाप रख लियो कि मैं सारी दिन जिहड़ा है उस पंक्तियां दे 50 जाप करने, ते अपने मन नूं सुनाउणा है, मन दे अंदर उहनूं जगह देनी है, मन दे हिरदे ते उस प्यारे नूं शब्द रूप नूं जगह देनी है, आसन कर देना है। ते फिर करके आओगे, असीं ते बड़ी देर दे डीकण डए आ कि तुसीं करके आओ, फिर तुसी दसो अं चुप करके सुनिए। आहो कभी कभी इतों भी तो बोले ना, इतों ही क्यों बोली जाए।
ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਬੋਲੇ ਹਿਦਰੋਂ ਵੀ ਬੋਲੇ ਕੋਈ ਰੰਗ ਦੀ ਬਾਤ ਸੁਣਾਵੇ ਕੋਈ ਮਹਿਮਾ ਸੁਣਾਵੇ ਕੋਈ ਪਿਆਰੇ ਦੀ ਲੀਲਾ ਸੁਣਾਵੇ ਕੋਈ ਖੇਡ ਸੁਣਾਵੇ ਕਿ ਅੱਜ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਬਾਤ ਚੋਂ ਆ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਰੰਗ ਬਖਸ਼ਣ ਆਓ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਰੀਝ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀਏ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ।